यहाँ पे लगा हुआ है चेस्ट माउंट, यहाँ से आ रहा है पूरा व्यू गोवा का एंड गाइस दिस इज अमेजिंग। अब इसको मैं एडिट करूंगा जल्दी से इस जेट स्की को एंड मजा आएगा गाइस। अब लास्ट में यहाँ पे होगी बनाना राइड। Subscribe to YPM Vlogs and click the bell icon. Well, so what's up guys, YPM Vlogs back here and guys आज है गोवा का vlog 2 यानी कि डे 2 का vlog 1 है ये। एंड गाइस फिलहाल मैं जा रहा हूँ करने के लिए वाटर स्पोर्ट्स लाइक पैरासेलिंग, वहाँ पे होती है जेट स्की, बनाना राइड एंड ऑल। तो आज की लोग आने वाला है बहुत ज़्यादा मजा है। एंड खास करी तो मेरा ऑस्मो वाला कैमरा है, इसको मैं लेके जाऊँगा सिर्फ साथ में। जो मैंने DSLR मैंने रख दिया होटल के अंदर ही, बिकॉज वहाँ पे कुछ पता नहीं आता कि कुछ चोरी वोरी हो जाए, कोई मेरा कैमरा वो कोई पकड़ने वाला है नहीं, तो इसलिए फिलहाल मैं लेके जा रहा हूँ ओनली ऑस्मो। एंड गाइस यहाँ पे मेरा है चेस्ट माउंट, तो इसको मैं यहाँ पे कर लूँगा जल्दी से माउंट इस वाले ऑस्मो को। अब जल्दी आपको चलता हूँ, ऐसे बाहर करते हैं पूरे वाटर स्पोर्ट्स। तो आज की लोग आने वाला बहुत ज्यादा मजा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को एंजॉय करिए। Well, so what's up guys, YPM Vlogs back here. गाइस मैं आ चुका हूँ फिलहाल तो अंजना बीच पे। एंड गाइस देखो यहाँ पे हर रेट्स है जो कि पैरासेलिंग जेट स्की के हर रेट्स है। सो ये देख लो यहाँ पे लिखा हुआ पैरासेलिंग विद डे 1200 की है, पैरासेलिंग विदाउट डे 900 की, जेट स्की 400 रुपये पर पर्सन है। तो ऐसे यहाँ पे पूरे राइड्स है। मैंने फिलहाल लिया बेसिक स्पोर्ट पैकेज जो कि 1400 रुपये का मैंने लिया यहाँ पे। अब जल्दी लेके चलता हूँ मैं जेट स्की पैरासेलिंग में कुछ करवाता हूँ। फिलहाल मैंने यहाँ पे पैकेज लिया 1400 रुपये का, 100 रुपये वहाँ पे वापस मिल चुके हैं। एंड जितने भी हमारे सामान है मैं दे दूँगा इनको इसके अंदर, एंड ताकि हमारा सामान रखेंगे सेफ। तो भाई अब यहाँ पे लगा हुआ है चेस्ट माउंट, अब उससे जल्दी लेके चलता हूँ पानी के अंदर एंड मस्ती करते हैं। मेरे पैरासेलिंग एंड गाइस यहाँ पे अगर आप बोलोगे फुट डिप वाला करा देंगे, उसके पैसे वो 300 रुपये एक्स्ट्रा है पर डिप। सब कुछ जितनी डिप चाहिए होती करवा देंगे ये। तो देखो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है इसके अंदर। तो देखो साइड में वाटर है एंड सामने अंजुना बीच एंड वगेटर बीच, एंड पीछे कुछ भी नहीं, सिर्फ समुंदर ही समुंदर चारों तरफ। भाई देख रहे हो कितना मज़ा आ रहा है। तो भाई अब ये सीधा आ रहे नीचे, आप होगी सीधा मेरी बारी। सो आपको सीधा मिलता हूँ मेरी बारी में। सो सो गाइस अब होगी फिलहाल मेरी डिप, ये देखो। गाइस कितना ज्यादा मजा आ रहा है, देखो गाइस यहाँ से आ रहा है पूरा व्यू गोवा का एंड गाइस दिस इज अमेजिंग। क्या बोलूं भाई, नो वर्ड्स फॉर दिस। Amazing guys, amazing. This is something very amazing and yeah, totally मजा आ गया। Guys ऐसा लग रहा है जैसे मैं अभी उड़ा रहा हूँ फिलहाल तो ड्रोन। गाइस मैं आ चुका हूँ फिलहाल बीच पे एंड गाइस अमेजिंग था पैरासेलिंग। अब गाइस मेरी होगी जहाँ पे जेट स्की। अब जल्दी यहाँ इसको मैं राइड करूँगा जेट स्की को एंड जाऊँगा वाटर के अंदर। गाइस फिलहाल यहाँ पे हो रही बम्पर राइड, जो कि बम्पर राइड मेरी भी होगी। तो पहले वो कह रही कि पहले बम्पर राइड कंप्लीट करो, उसके बाद जेट स्की होगी। तो पहले बम्पर राइड होगी, तो चलो जल्दी से करते हैं बम्पर राइड। अभी गए हैं एक बंदा, तो उसके बाद मेरा नंबर है, तो मैं जाऊँगा बम्पर राइड करने। तो गाइस अब मैं हो रही बम्पर राइड।
बता रहे थे जेट्स की पानी ऊपर चुकी है। अब इसको मैं राइड करूँगा जल्दी से इस जेट्स की को एंड मज़ा आएगा। गाइस अब लास्ट में यहाँ पे होगी बनाना राइड पे मैं बैठ जाऊंगा एंड इसको आगे उल्टा भी देते हैं। तो मैं बैठ रहा हूँ सबसे आगे। तो गाइस इसमें तो आ रहा है बहुत ज़्यादा मज़ा। ये देखो moments later. सो गाइज दैट्स इट फॉर टुडेज ब्लॉग। अगर गाइज आपको मजा आया आज के ब्लॉग में तो वीडियो को लाइक कर देना। एंड गाइज हुआ क्या कि जब मेरे साथ ड्रोन का चार्जर मैं भूल गया हूँ डेली में ही, तो अब थोड़े जो ड्रोन शॉट्स है वो मैं लूँगा कम ही, कॉज जो मेरी बैटरी है उनमें बची बहुत ज़्यादा कम बैटरी। सो आपको आज के ब्लॉग में वीडियो को लाइक कर देना। एंड गाइज सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल YPM ब्लॉग्स को, क्लिक कर देना बेल आइकन को। मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, टिल देन बाय।